हेलो दोस्तों, मेरा नाम है ओम। आज मैं रॉक क्लाइंबर को अनबॉक्स कर रहा हूँ। ये लो, मैंने कर दिया। और इसको रिमोट ओपन करते हैं और उसका चार्जर भी है। वॉच को साइड में रखते हैं और ये रही इसका पानी यहाँ डालने का और खेलने का बूस्टर आता है। और ये रही इसका टाइप सी पोर्ट का चार्जर और है इसका रिमोट। चलो पानी फर्स्ट डालते हैं। मैंने पानी मैंने पानी डाल लिया है और चलो इसको ऑन करते हैं। ये रही इसका ऑन ऑफ स्विच और टाइप सी पोर्ट, यहाँ लाइट। ये लो, लाइट ऑन हो गई। चलो साइड, बाकी साइड पर रखते हैं। ये रही इसका बूस्टर बटन, ऐसे आता है। और इसका बटन है ये। चलो इससे चलाते हैं। ये इसका ऐसे ही घूमता है। और चलो चलाते हैं। आगे से ऐसे दिया गया है, ऐसे वाला। बाय दोस्तों, बाय।